ये जैगुआर है, इसमें ना दरवाजा ऐसा बंद करते ना, कस्टमर बोलता है देखो आवाज़ आ रही है, ये आवाज़ आ रही है। अब ये कवर खोलने के बाद ये दिखाता हूँ आवाज़ काय का है। ये देखो पीछे से ऐसा ठुकते ना तो ऐसा आवाज़ आती है। तो ये जॉइंट है ना, ये देखो ये जॉइंट खुल गया कंपनी के से। इसी तरीके से इसमें ना चारों साइड के जॉइंट खुल गए हैं, जिसकी वजह से आवाज़ आ रही है। तो सब खोलेंगे। ये देखो ये खरीदने का, इसके साथ में एक बोतल आती है ब्लैक कलर का लेने का। ओके आ जाओ, लाइट चालू करो, दिखाओ इधर अंदर अंदर। बस हो गया। कंपनी क्या मालूम 80,000 रुपये का मांग रही थी दरवाजे का आवाज़ बंद करने का। हमारे पास और सस्ते में हो जाएगा भाई। ये देखो एकदम मार दिए सिलिकॉन से एकदम, और आवाज़ सुनो, मार रहा हूँ अभी, आवाज़ सुनो, ठीक है एकदम आवाज़ बंद।